Hello everyone, my name is Rishi. I am from Hotel Management. I take care of food and beverage department. So along with me today, I have a chef, Jay Prakash. So today we are here to discuss you about cake. And I'm sure every one of you had cake in any of the occasions. Maybe it's birthday, maybe it's anniversary or any of the occasions. So we always celebrate with cake cutting. But do you know what is cake? How many parts of cake? What is classification of cake? And also today we learn how to decorate a cake. But before we go to decoration part, but I would like you to know the basics of cake, which is parts of cake and classification of cake. So that there are majorly four parts of cake. One is gattu. If you see, that is called gattu, right? Gattu is just a mixture of a flour, egg and oil. Then when we laid it, then it's become tortas. Tortas ko hum log cream se fill karte hain and then we also flavored with some flavoring agents. Then a third part is called petit four. Petit four is a French word which means small oven. France ke gharon mein jab wo log jab small ghar ke oven mein jab kuch sweets ya kuch savory matlab namkeen jab bake karte the, that dish is called petit four. And fourth is cake. Jab hum cake mein puri icing karte hain, isko decorate karte hain, the final product becomes cake. Now, there are classification of cake. There are three classification of cake. One is shortened cake. अब shortened cake क्या होता है? Shortened cake simple सी है. आप ऐसे याद रखो. Shortened cake वो cake होता है जिसमें solid fat होता है. जैसे कि some example of shortened cake is red velvet cake. आपको मैं picture दिखाता हूँ. Some of that see, you can see some of the cake over here. अब देखिए ये होता है shortened cake. Banana cake, red velvet cake. इसे शॉर्टन केक होते हैं, इसमें हम सॉलिड फैट यूज करते हैं. फिर सेकंड आता है अनशॉर्टन केक. अनशॉर्टन केक इज अ केक मेड विदाउट एडिशन ऑफ फैट और शॉर्टनिंग. उसमें हम क्या यूज करते हैं? एग. देयर आर टू टाइप्स ऑफ अनशॉर्टन केक. वन इज येलो स्पॉन्ज केक एंड सेकंड इज व्हाइट एंजल केक. येलो से आप याद रखो, जिस स्पॉन्ज में एग योक मिक्स रहता है, एग व्हाइट एंड एग योक जब हम मिक्स करते हैं फ्लावर में, तो उसे हम येलो स्पॉन्ज केक कहते हैं. फिर होता है व्हाइट एंजल केक. व्हाइट से याद रखो, व्हेन वी सेपरेट एग योक फ्रॉम एग व्हाइट एंड वी ओनली यूज व्हाइट पार्ट, इज कॉल्ड व्हाइट एंजल केक. इजी. शॉर्टन केक में सॉलिड फैट, अनशॉर्टन केक में नो फैट, एग व्हाइट एंड एग योक. देन शिफॉन टाइप केक. शिफॉन टाइप केक क्या होता है? हम इसमें लिक्विड ऑयल यूज करते हैं. लिक्विड ऑयल बोले तो वेजिटेबल ऑयल, ग्राउंड फ्लावर ऑयल जो हम यूज करते हैं घरों में, उससे जब हम डो बनाते हैं, दैट इज कॉल्ड शिफॉन टाइप केक. आपने ऑरेंज शिफॉन होता है, जेलीज होती हैं, आपने देखा होगा बेकरी शॉप में, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर केक देखा होगा. सो दीज आर ऑल कॉल्ड शिफॉन टाइप केक. सो I'm sure you got an idea about the basics of a cake. So these are some questions, you can have a look. Aur isko jo abhi discuss kiya, then please try to make your own answer. And I'm sure you're going to learn more and more. Thank you. So now I will take it forward just to chef. Now chef will demonstrate how to decorate a cake. Chef, please show. Hi, I'm Chef Jay. Sabse pehle hum lenge sponge aur uske saath mein ye liquid cream hogi. Very nice. लिक्विड क्रीम को हम लोग बीट करेंगे इसकी केक के आइसिंग के लिए. ठीक है, तो हम लिक्विड क्रीम में इसको हम बीट करते हैं. Thank you.
और याद रखिए फ्रेंड्स, जब आप कॉलेज आएंगे तो आपको ये बनाना होगा, हम दिखा रहे हैं वो हम अपने यहाँ पे स्टूडेंट्स करते हैं हमारे प्रैक्टिकल्स में, तो बी रेडी इफ यू वांट टू बी अ शेफ, इफ यू वांट टू बी अ बेकर, सो दिस इज व्हाट यू हैव टू डू एक्चुअली व्हेन यू कम टू आवर कॉलेज. ये क्रीम का कुछ टेक्सचर ऐसा हो जाएगा. तो शेफ, इसको कितने मिनट हमें ब्लेंड करना होता है? हार्डली एक या डेढ़ मिनट. हार्डली एक या डेढ़ मिनट, ओके. सो ये कौन सी क्रीम होती है शेफ? ये एक्चुअली हार्ड क्रीम होती है, इसको सॉफ्ट क्रीम में कन्वर्ट करते हैं. वाओ, क्रीम का टेक्सचर ऐसा हो जाएगा. तो ये थोड़ा सा वेलवेटी और थिक हो जाएगा. हां, थिक हो जाएगा, फ्लफी. ओके, दिखा दो कैमरा में, दिखा दो. दिस वन, इसमें इसमें लेके दिखा दो. वाओ, इट्स लाइक अ शेविंग क्रीम. यस, देखिए शेविंग क्रीम की तरह हो जाता है, फ्लफी होगी. वाओ, क्योंकि ये केक में आसानी से आइसिंग हो सकती है. क्लियर? अब आइसिंग के लिए ये केक लेंगे. केक स्पंज को टू पार्ट्स में हमने डिवाइड किया हुआ है. फर्स्ट पार्ट गेटू, आपको याद है गेटू, उसमें हल्का सा हम शुगर सिरप ऐड करेंगे, बिकॉज जो केक होगा, जो केक का टेक्सचर होगा वो सॉफ्ट होगा. क्या मैं केक खा सकता हूँ बनने के बाद? हाँ, वाई नॉट, वाई नॉट. लग रहा है काफी अच्छा है, काफी अच्छा है, काफी अच्छा टेक्सचर आएगा और काफी यम्मी होगा. ये हमने 16 शुगर सिरप लिया और इसके बाद देन हमने ये पेस्ट्री भी ऐड किया. ओके, सो पहला स्टेप है शुगर सिरप से हमें सो गेटू को थोड़ा सा सॉफ्टन करना है. राइट, फिर क्रीम को डालना है उसके ऊपर. जी बिल्कुल. ओके, then sponge is second layer. इसको sugar syrup से add करते हैं. ये smooth बनाने के लिए है. sugar syrup से जो cake का जो texture रहता है काफी soft और smooth हो जाता है. अब ऊपर क्या टॉपिंग कर देंगे. टॉपिंग की आइसिंग होगी. मैं एक बार एक वेडिंग में गया था शेफ, तो मैंने इतना लंबा केक देखा. वेडिंग केक, वेडिंग केक, तो उसमें एक नहीं मतलब 5-7 लेयर थे शेफ, और केक कटा तो मतलब everyone was having that cake. Yes. तो उसमें क्या हम लोग स्टेज बनाते हैं ना, एक एक करके बड़ा छोटा. हाँ, वो स्टेज बनती है. केक तो यही होता है. केक में क्या है कि उसमें अलग अलग स्टेप्स बाय स्टेप्स दिए होते हैं. ओके, आजकल तो मैं देखता हूँ शेफ आपकी पिक्चर बनती है केक में. पोकेमोन, डोरेमोन की केक बनते हैं. हाँ, ये काफी डिजाइनिंग, काफी डिजाइनिंग वाले केक होते हैं. काफी डिजाइनिंग वाले केक हो सकते हैं. आप कुछ भी बना सकते हैं केक में. वाओ, सो केक बनाना भी एक आर्ट है. इट्स अ क्रिएटिविटी, राइट? हां शेफ, यू आर राइट. और ज्यादा मैं समझता हूँ कि केक डेकोरेशन इज एन आर्ट, यू नो, आपके इमेजिनेशन में डिपेंड करता है कि हाउ यू वांट टू डेकोरेट योर केक. इट कुड बी विद चॉकलेट, इट कुड बी विद जेलीज, इट कुड बी विद जेम्स, M&M, मार्स चॉकलेट, कुछ भी यूज कर सकते हैं. इट जस्ट योर इमेजिनेशन, विजुअलाइजेशन दैट यू वांट टू डू इट लाइक दैट. सो माय केक शुड लुक लाइक दैट. It's all your imagination. ऐसा कोई स्टैंडर्ड नहीं है केक का कि ये केक चॉकलेट से डेकोरेट होगा या किसी से डेकोरेट होगा. ये आपका क्रिएटिविटी है, ये आपकी इमेजिनेशन है कि हाउ यू वांट टू डेकोरेट योर ओन केक. तो आया बेसिक, देखो शेफ कैसे इसको रोल कर रहे हैं, कैसे इसको शेफ डिजाइन शेप दे रहे हैं इसको. पहले गैतू के साथ आप देखो, नाउ लुक एट द शेप. वाओ, इट्स कमिंग अप सो ब्यूटीफुल शेफ. इसमें हाथ को बड़े हल्के से रखना पड़ता है ना सर? राइट सर. ऑलवेज रिमेंबर, नेवर स्ट्रगल विद केक व्हेन यू डू आइसिंग. नेवर स्ट्रगल, वेरी सॉफ्टली, जेंटली यू हैव टू रोटेट, यू हैव टू रोल इट, देन ओनली यू विल गेट अ परफेक्ट शेप ऑफ द केक. अगर आपने जबरदस्ती करी केक के साथ,
सो के फिनिश राइट सर राइट सर बहुत स्मूथ तरीके से नाइफ ये पैलेट नाइफ है पैलेट नाइफ से ही स्मूथ तरीके से इसे क्रीम को हम कवर कर लेंगे तो दिखा दो अगर सबको कि कौन सा नाइफ कहते हैं इसको शेफ ये पैलेट नाइफ है जिसमें कि दोनों तरफ से धार नहीं होती है ये बिल्कुल फ्लैट होता है इससे हम केक की आइसिंग करते हैं बहुत स्मूथ तरीके से कर सकते हैं तो शेफ केक के अलावा और क्या क्या बनाते हैं आप केक है कुकीज है ब्रेड्स है और तो हमारे जो स्टूडेंट्स होते हैं जो जैसे मुझे बहुत शौक है बेकरी का और जैसे हमारे कई सारे जो यंगस्टर्स हैं आजकल किसी को शेफ बनना है किसी को अच्छा एक प्रोफेशनल शेफ बनना है किसी को बेकरी शेफ बनना है तो हम लोग क्या क्या हम बना सकते हैं क्या क्या बनाते हैं हम लोग आपका बेकरी आइटम बेकिंग आइटम बहुत बिग क्वेश्चन है इसमें आप डिफरेंट टाइप की कैंडीज है चॉकलेट्स की एंड शुगर कैंडीज है जेली है जैम्स है एंड केक्स है डिफरेंट टाइप फ्लेवर ब्रेड है एंड फ्यूचर इज फैंटास्टिक आजकल सो मच फूड इज द ओनली थिंग व्हिच इज रिक्वायर्ड एवरीवेयर वेदर इट्स हॉस्पिटल वेदर इट्स होटल वेदर इट्स मिलिट्री एवरीवेयर रेलवे एयरलाइंस cruise everywhere food is the first element which every human being wants a good food so that's why we have a chef to teach about how to make a fantastic cakes and bakery products ab then iski icing ho chuki hai wow it's looking so nice chef Look at the shape. It's looking so nice. Perfect. अभी हम क्या कर रहे हैं सर ये आइसिंग के लिए मैंने किसी भी कलर में कर सकते हैं इसे थोड़ा सा कलर ऐड किया है This piping bag. तो ये पाइपिंग बैग से हम इसको डिजाइन करेंगे जी तो देखो शेफ ने व्हिप क्रीम लिया है एंड शेफ हैज एडेड सम ब्लू कलर तो उसमें एक सुरील सा डिजाइन आ जाएगा तो भी शेफ करके दिखाएंगे आपको तो इसमें फूड कलर नहीं क्या आएगा एडिबल कलर एडिबल होली के रंग में डाल देना ओनली एडिबल कलर डोंट यूज होली कलर प्लीज वाओ ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप का आप डिजाइन इसमें कर सकते हैं वाओ बिफोर एंड आफ्टर आपने तो बिल्कुल चेहरा बदल दिया शेफ केक का इट लुकिंग सो टेम्पटिंग कुछ डिजाइन ऐड करना चाहते हैं बटर पेपर लेंगे बटर पेपर को आप पैकिंग बैग में ऐसे कन्वर्ट करेंगे ये लाइक कोन लाइक कोन कोन बनाना है हमें ये आप घर में भी कर सकते हैं बिल्कुल स्मूथ तरीके से कर सकते हैं
एंड हल्का सा डिजाइन इसमें करना चाहें, कुछ भी ऐड करना चाहें। बीच में एकदम से क्लिक करें। तो शायद डिजाइन तो कुछ भी हो सकता है। डिजाइन कुछ भी आपको ऐड आता है, जो आपके दिमाग में आता है जैसा वो आप ऐड कर सकते हो। चॉकलेट फ्लेक्स और किटकैट, कुछ चॉकलेट केक्स, किटकैट हो गया, जैम हो गया। ठीक है, इसमें IHM कितना HMCT। अभी हमारा स्कूल ऑफ होटल मैनेजमेंट एंड केटरिंग टेक्नोलॉजी है, तो शेफ उसको HMCT लिख के बताएंगे, क्योंकि आप आ रहे हैं हमारे पास तो HMCT में आ रहे हैं। तो आप देखिए, आप इसमें चाहे तो हैप्पी बर्थडे लिखें, हैप्पी एनिवर्सरी लिखें, हैप्पी मदर्स डे लिखें, हैप्पी फादर्स डे लिखें। दिस वन, सो नाउ लुक एट दिस। सो यू ऑल आर वेलकम टू HMCT School of Hotel Management and Catering Technology. Thank you very much for this class. Thank you. We'll meet soon for the next episode. Thank you very much. Thank you.